वेलकम स्टूडेंट इन अवर यूट्यूब चैनल डिस्कवरी इंटरनेशनल स्कूल एंड YCL द ब्रांड ऑफ क्वालिटी एजुकेशन. वी प्रोवाइड द बेस्ट टॉपर और बेस्ट टॉपर एजुकेटर फॉर जी एंड NEET नीट एग्जामिनेशन. सब्सक्राइब अवर दिस यूट्यूब चैनल फॉर गेटिंग न्यू एंड न्यू अगेन एंड अगेन our new videos and for remain for yourself in a linked form and push the bell icon for getting new updates about our new educators and different aspects of the subject. Okay, so let us start today's topic into biology, biomolecule. As a biomolecule, biology, carbohydrate. In previous YouTube video, I have explained about the first type or simplest form of carbohydrate. You know that there are three type of carbohydrate found. Three type of carbohydrate found into complete system, which is first type monosaccharide, second type oligosaccharide, and third type polysaccharide. So let us start second type of carbohydrate, because in previous YouTube we have discussed about the monosaccharide. Okay, so a little knowledge should be contained in about the previous YouTube video. Okay, oligosaccharide the second type of carbohydrate. Oligosaccharides contain 2 up to 10 monosaccharides. How many? 2 up to 10 monosaccharides we can get them after hydrolysis. After hydrolyzed them. After hydrolyzed them, we will get 2 up to 10 monosaccharides. That means 2 se lekar 10 मोनोसेकेराइड एक दूसरे के साथ एक लिंकिंग चैन में बने रहते हैं. एंड द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ मोनोसेकेराइड्स विच आर फाउंड इन ए लिंक्ड चैन, इन ए लिंक्ड चैन और इन ए लिंकिंग स्ट्रक्चर इनटू ओलिगोसेकेराइड आर फॉलोइंग टाइप्स. फर्स्ट डाइसेकेराइड, सेकेंड ट्राई tetra and so on. You know, जब दो मोनोसेकेराइड हैं किसी ओलोसेकेराइड में तो उनको डाइसेकेराइड कहेंगे. तीन है, दे आर द प्रेजेंस ऑफ थ्री मोलिक्यूल्स ऑफ मोनोमर्स वेन फाउंड इन ए लिंकिंग चैन नोन एज ट्राई सेकेराइड, टेट्रा सेकेराइड, पेंटा सेकेराइड एंड अप टू टेन. यू कैन अंडरस्टैंड द डिफरेंट टाइप ऑफ ओलिगोसेकेराइड. ऑल ओलिगोसेकेराइड्स आर water soluble. कैसे होते हैं? They can dissolve into water and after dissolving into water they change into their constituents. That mean the molecules which are used to produce their proper structure change or decompose with each other, get separated from each other into water solution. Okay, and a sweet in taste. कोई भी कार्बोहाइड्रेट जो पानी में घुल जाता है, which can dissolve into water, remain always. This remain in always your mind. That means known as the sweet taste carbohydrate. Okay.
there are so many types of oligosaccharides found on the earth on the basis of the number of monosaccharides, including them di, tri, tetra, penta, hexa, septa, octa, nona and deca. But we always discuss about the disaccharides. It is the limitation of our NCRT. That means, what is disaccharides? Disaccharide made up of two monosaccharides. Understand? When combination of two monosaccharides occur, especially oligosaccharide known as disaccharide. Disaccharide contain two simple monosaccharide structure. For example, we can understand by taking an example of maltose. There are four disaccharides such as inke examples kya honge disaccharides ke jo khas karke yahan par hum discuss karenge. Tum myself, TMSL, trihalose, maltose, sucrose and lactose. Okay, so let us start. The first type, trihalose. लेकिन इसको बताने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि ऐसा कौन सा बॉन्ड होता है, लिंकिंग होती है. यू नो डाइसैकेराइड मतलब डाइसैकेराइड ऐसे कौन से कार्बोहाइड्रेट है, विच काइंड ऑफ द कार्बोहाइड्रेट ऑफ डाइसैकेराइड्स आर ओलिगोसैकेराइड्स व्हेन दे कंटेन ओनली टू मोनोमर और टू मोनोसैकेराइड मॉलिक्यूल विद ईच अदर नोन एज डाइसैकेराइड. स्पेशली एग्जांपल माल्टोज. बाय द हेल्प ऑफ माल्टोज आई वुड लाइक टू एक्सप्लेन द डाइसैकेराइड. माल्टोज इज ऑल्सो डाइसैकेराइड. यू कैन सी हियर ट्रिहैलोज, माल्टोज, सुक्रोज एंड लैक्टोज. दे आर फोर काइंड ऑफ disaccharides found in our nature. So maltose is equals to one molecule of glucose plus one molecule of glucose. समझ रहे हैं आप? यानी कि एक ग्लूकोज का मॉलिक्यूल दूसरे ग्लूकोज मॉलिक्यूल के साथ में लिंकिंग कर रहा हो, ये जो लिंकेज होती है, ये लिंकेज, दिस लिंकेज इज नोन एज ए स्पेसिफिक बॉन्ड विच इज नोन ग्लाइको साइटिक बॉन्ड. याद रखना कौन सा बॉन्ड होता है, द लिंकेज और बॉन्ड विच इज फाउंड बिटवीन टू मोनोसैकेराइड फॉर द फॉर्मेशन ऑफ ओलिगोसैकेराइड इज नोन एज ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड. वी कैन अंडरस्टैंड बाय टेकिंग द एग्जाम्पल ऑफ माल्टोज. सो ट्राई टू अंडरस्टैंड बाय ड्रॉइंग टू मोलिक्यूल ऑफ डी ग्लूकोज. यू नो वेरी वेल डी ग्लूकोज dextrose form of glucose H OH here H then it is OH H H and OH it is alpha D glucose. Which kind of alpha D glucose? I have explained
in previous YouTube video the location, opposite location of OH group with a carbon number 6 and carbon number 1st. It is carbon number 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Carbon number 6 and carbon number 1st has a different direction of OH group. This is known as alpha D glucose. Alpha D glucose plus. The second type of molecule of glucose, again you can draw like this. Carbon number 1, 2, 3, 4, 5 and 6. ये वाला 6 नंबर पे CH2OH. You can draw here OH, H, H, OH, H, OH group, H and OH. Both are same. Alpha D glucose plus alpha D glucose. You can understand by the help of structural formula of both alpha D glucose and alpha D glucose. Now we can understand by the bond formation occur between them. So here removal of one molecule of H2O will occur. H1, H2, H2 and one of oxygen removal take place between both of hydroxyl group of both type of the glucose. Okay. So we can draw this structure just like this. CH2OH, H here, OH, okay, यहाँ पर OH होगा बेटा, मिस्टेक होगी यहाँ से, तो आपको पहले भी बता चुका हूँ मैं, यहाँ कौन सा ग्रुप होगा, यहाँ पर होगा बेटा ओनली एच. ओके, तो यहाँ पर होगा एच एंड ओ एच, इसका ये उल्टा हो जाएगा ओ एच एंड एच. सो दिस बॉन्ड is known as, this bond is known as glycosidic bond. Linkage कौन सी है पूछे जाता है, which kind of the linkage found into maltose between two alpha D glucose 1,4, because you can count here carbon number 1, 2, 3, 4, 5, and 6, just like it. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
So between one, carbon number one and carbon number four, a linkage occur which is known as alpha D 1,4 linkage. Which kind of linkage? Alpha D, ये भी alpha है, dextrose form है इसकी, dextro rotary है, ये भी alpha है और dextro rotary है. The rotation towards right hand clockwise occur into both of the molecule, both are same molecule of glucose. Linkage found or glycosiding bond formation found between carbon number first and carbon number fourth of two different glucose molecule. This is known as alpha D 1,4 linkage. ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कौन सी टाइप का लिंकेज होता है माल्टोज में. ओके, सो बाय द एग्जाम्पल ऑफ माल्टोज वी कैन अंडरस्टैंड द टाइप ऑफ डाइसेकेराइड. सो देर आर फोर टाइप ऑफ डाइसेकेराइड आर फाउंड एंड ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड फॉर्मेशन अकर इनटू टू मोनोसेकेराइड्स. By the formation of this type of a bond or glycosidic bond formation at the time of one molecule of a removal of water molecule occur. What is the removal of one molecule of water occur here? Okay. So now time to discuss about the trehalose. Trehalose क्या होता है? ये एक type का disaccharide है. Trehalose. And it is the disaccharide of two type of glucose, especially linking found between two glucose molecule, especially with each other by the help of glycosidic bond. Trehalose formation occur, okay, between glucose and glucose. Both type of the linkage is known as alpha glucose 1,1 लिंकेज. यानी कि हम इसमें क्या कह सकते हैं, कल हमने पढ़ा था एनोमर्स ऑफ ग्लूकोज. ग्लूकोज के जो एनोमर्स होते हैं, एनोमर्स में आपको बताया था बेटा कल ही, ये बताया था कि अरेंजमेंट ऑफ डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एच एन ओ एच ग्रुप एट कार्बन नंबर वन द अरेंजमेंट ऑफ डिफरेंट कॉन्फ़िगरेशन ऑफ एच एन ओ एच ग्रुप. यानी कि एक में इधर है, एक नंबर पर सिर्फ ओनली एंड ओनली फर्स्ट कार्बन पर, एक में इधर है तो दूसरे में ये ओ एच ग्रुप इधर चला जाएगा, तो वो एक दूसरे के क्या होंगे, एनोमर होंगे, उनको एनोमर कहते हैं. तो ये एनोमर्स होते हैं ग्लूकोज के, और इन ग्लूकोज के एनोमर्स के बीच में देखिए ऐसे होती है, इस प्रकार से अल्फा डी ग्लूकोज, यहाँ क्या है एच ओ एच, ओके, सी एच टू ओ एच एच ओ एच एच इट इज अल्फा डी ग्लूकोज. When linking with you know very well, अब इसमें क्या होगा, यहां पर वो आ जाएगा, यहां पर CH2OH हो जाएगा, इसका जस्ट उल्टा हो जाएगा बेटा. अब आप ये जानते हैं कि यहां पर OH इधर आ जाएगा, ये H है, ओके, इसको हमने यूं घुमा दिया, उल्टा कर दिया, ये ऊपर जाना चाहिए था, यहाँ पर होगा ओ एच एन एच, ओके, इसके सामने एच आएगा तो इसके सामने यहाँ पर आएगा ओ एच एन, दिस इज एच ओ एच एन एच, ओके. इट इज ऑल्सो बीटा डी ग्लूकोज और इसमें कार्बन नंबर वन 2, 3, 4, 5 and 6. कार्बन नंबर 1, 2, 3, 4, 5 and 6. ग्लाइकोसाइडेशन और बॉन्ड फॉर्मेशन बिटवीन
carbon number first and carbon number first and occur, and this bond you know very well known as glycosidic bond. Okay, तो आप यहां किसको रिमूव कर देंगे, यहां आप रिमूव कर देंगे बेटा इसको माइनस एच टू, सेम उसी की जैसे बनेगा ग्लाइकोसाइडिक, बट कार्बन नंबर चेंज हो गए, यहां कार्बन नंबर फर्स्ट इसमें है, फर्स्ट इसमें है, इसलिए इसको क्या बोलेंगे, वन वन लिंकेज. कौन सी लिंकेज होगा, वन वन लिंकेज. सो ट्री हेलोज is known as one one linkage. Okay, next number two, maltose. You can understand by the example of maltose. Maltose is known as malt sugar because all oligosaccharides are known as sugar. Why? Because they can dissolve into water, hydrolyze into water and change into their monosaccharide constituents. Okay, so malt sugar is intermediated molecule of starch. When the digestion of starch occur, when digestion of starch occur at this time, formation of a maltose occur, so it is known as intermediate molecule of starch. Okay, it is malt sugar, especially known as malt sugar or maltose, made up of two glucose molecule, glucose and both glucose are known as what are both are known as alpha d glucose, jo ki main aapko pehle hi bata chuka hu, aap yahan dekh sakte hain is structure mein. So it is the formation of malt sugar occur or maltose occur. Okay, glycoside bond formation occur by the removal of one H2O molecule. Next, नंबर थ्री, क्योंकि मैं इसके बारे में पहले ही एक्सप्लेन कर चुका हूं, जब डाइसैकेराइड का मैंने एग्जांपल लेकर के आपको समझाया था तब. ओके, थर्ड नंबर, नंबर थ्री, सुक्रोज. इट इज नोन एज टेबल शुगर मींस the sugar which utilize at our kitchen, in our kitchen at our home, known as table sugar or can sugar, because formation of sucrose occur into sugar can and storing it into different part of sugar can, mainly in its stem occur, so it is known as can sugar. शुगर कैन में बनती, सबसे ज्यादा बनती है द फर्स्ट विजिबल शुगर इनटू प्लांट्स इन द प्रोसेस ऑफ फोटो सिंथेसिस. सबसे पहले विजिबल शुगर बनती है ये, जो फोटोसिंथेसिस में बनती है, टेबल शुगर कहते हैं, कैन शुगर कहते हैं, या फिर इसको कहते हैं कमर्शियल शुगर. इट इज ऑल्सो नोन एज इनवॉल्ट शुगर. It is the involved sugar, commercial sugar and table sugar or cane sugar, because it is produced mainly the in the most amount produced by the sugar cane. Okay, it made up of glucose
and fructose. Glucose and fructose, it is alpha glucose and it is beta fructose. ये बीटा फॉर्म है और ये अल्फा फॉर्म है. इन दोनों के बीच में ये बॉन्ड फॉर्मेशन होती है बेटा. खास करके स्टार्च की जो बॉन्ड फॉर्मेशन होती है वो मैं आपको बता रहा हूँ. आपके एनसीईआरटी में भी नहीं है बट मैं आपको फिर भी ये स्ट्रक्चर बता रहा हूँ. यानी कि यहाँ पर जो बॉन्डिंग होती है वो बॉन्डिंग है अल्फा डी ग्लूकोज एंड बीटा डी फ्रक्टोज के बीच में. और कैसी होती है यू कैन अंडरस्टैंड हियर बाय द हेल्प ऑफ दिस स्ट्रक्चर. ग्लूकोज की स्ट्रक्चर आप जानते ही है, मैं बता चुका हूं आपको. अल्फा की CH2OH, यहां पर क्या होगा OH से ओपोजिट कर दो H, तो इसके सामने इसका ऑपोजिट कर दो सिंपल H, तो इसके सामने ऑटोमेटिक H हो जाएगा. अब इधर चलेंगे तो फिर H होगा और यहां पर क्या होगा OH होगा. यहां पर होगा H NaOH, here also HNaOH, fructose, इट इज अल्फा डी ग्लूकोज, इट इज बीटा फ्रक्टोज. ओके, बॉन्ड फॉर्मेशन अकर हियर बिटवीन ओएच ग्रुप ऑफ दिस एंड दिस. ओके, सो 1, 2, 3, 4 ये वाला नहीं होता बेटा. यहां एच मिस्टेक से आ गया ये. ओके, यहां पर रिमूवल ऑफ वन वाटर मॉलिक्यूल अकर हियर. नाउ यू कैन ड्रॉ इट. इस ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड को बना करके आप शो कर दोगे कैसे, यो करके. यहां एच हो गया, इसका हो गया CH2OH ये वाला, और यहां हो जाएगा इसका एच. फिर का ये आ गया, ये फ्रक्टोज का आ गया. ओके, सो फॉर्मेशन ऑफ दिस ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड अकर इनटू बिटवीन ग्लूकोज अल्फा डी ग्लूकोज एंड बीटा डी ग्लूकोज. अल्फा डी ग्लूकोज एंड बीटा डी ग्लूकोज आफ्टर डिजोल्विंग इट सुक्रोज इनटू वाटर इट चेंज इट डिकम्पोज इनटू ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज. यू नो फ्रक्टोज इज ए स्वीटेस्ट शुगर. ओके, फ्रक्टोज इज स्वीटेस्ट शुगर. आप यहां ये भी कह सकते हैं कि सुक्रोज वो भी अपने आप में बहुत मीठी शुगर है, बट फ्रक्टोज इससे भी ज्यादा मीठी होती है. बट आफ्टर डिजोल्विंग सुक्रोज इन टू वॉटर द स्वीटनेस ऑफ सुक्रोज विल इंक्रीज ड्यू टू आइसोलेशन ऑफ फ्रक्टोज फ्रॉम ग्लूकोज. ओके, सो यू नो वेरी वेल ड्यू टू आइसोलेशन ऑफ फ्रक्टोज फ्रॉम ग्लूकोज in the form of sucrose sweetness of this solution will increase, therefore it is known as invert sugar. इसीलिए इसको invert sugar कहते हैं कि अपने constituent में टूट जाती है और इसकी मिठास है ना उल्टी हो जाती, बढ़ जाती है. ओके, तो इस टाइप से आपने पढ़ लिया बेटा कौन कौन सा. सुक्रोज पढ़ लिया आपने, माल्टोज पढ़ लिया और ट्रीएलोज पढ़ लिया. नाउ द टाइम ऑफ लास्ट टाइप ऑफ डाइसैकेराइड नंबर 4 विच इज लैक्टोज. तो क्या है लैक्टोज है. लैक्टोज किससे बनी होती है, ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज. इट इज अ कंपाउंड ऑफ ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज. ओके, इट इज द कंपाउंड ऑफ ग्लूकोज प्लस गैलेक्टोज.
It is also known as milk sugar. You know, क्योंकि ये मिल्क में पाई जाती है. It is also known as least sweet sugar. It is very lastly sweet sugar found into milk. इसलिए कच्चे दूध की जो मिठास होती है वो मिल्क शुगर के कारण ही होती है, लैक्टोज के कारण ही होती है. ओके यही कारण होता है कि मिल्क स्वीट होता है. एंड आफ्टर सेटलिंग ऑफ मिल्क चेंज इनटू कर्ड, एंड कर्ड इज इट्स काइंड ऑफ द यू कैन अंडरस्टैंड सो इजीली, सबको पता है. ओके द लीस्ट स्वीट शुगर है एंड लोवेस्ट अमाउंट में पाई जाती है. इन ह्यूमन मिल्क मैक्सिमम अमाउंट में पाई जाती है, जितने भी मैमल्स होते हैं उनमें मैक्सिमम अमाउंट में पाई जाती है. परसेंटेज अमाउंट ऑफ लैक्टोज इज 7% इन ह्यूमन. तो आपसे क्वेश्चन किया जा सकता है कि लैक्टोज है वो किससे बना होता है, यह क्या डाइसेकेराइड है. इट इज डाइसेकेराइड मेड अप ऑफ वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लूकोज एंड वन मॉलिक्यूल ऑफ गैलेक्टोज. मिल्क शुगर बिकॉज इट इज फाउंड मेनली इन टू मिल्क, लीस्ट स्वीट शुगर क्योंकि इसकी मिठास कम होती है, लोवेस्ट अमाउंट फाउंड दिस शुगर एज ए डाइसेकेराइड. दूसरे ज्यादा मिलते हैं इन ह्यूमन बींग. ह्यूमन मिल्क इट फाउंड इन टू मैक्सिमम अमाउंट थ्रू आउट द मेमेलिया. ऑल मेमल्स ओनली ह्यूमन मिल्क कंटेन मैक्सिमम अमाउंट ऑफ मिल्क शुगर दैट इज नोन एज लैक्टोज 7% वैल्यू. इसका मतलब है दूसरे जो मेमल्स होते हैं उनमें इनसे बहुत कम अमाउंट होती है. सिंपल सी बात है क्योंकि मैंने आपको क्या बताया कि ह्यूमन मिल्क में सबसे ज्यादा लैक्टोज पाई जाती है. ओके तो एक बार आपको मैं फिर से 2 मिनट ये रिवाइज करा देता हूँ पूरा. डाइसेकेराइड उससे पहले ओलिगोसेकेराइड है एज ए टाइप ऑफ पॉलीसेकेराइड. एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड है क्योंकि एक से ज्यादा उसमें मोनोसेकेराइड पाए जाते हैं. बट व्हेन एनी टाइप ऑफ सेकेराइड कंटेन फ्रॉम नंबर ऑफ 2 up to 10 नंबर ऑफ शुगर और मोनोसेकेराइड नोन एज ओलिगोसेकेराइड. ओके सो ओलिगोसेकेराइड कंटेन अबाउट 2 up to 10 मोनोसेकेराइड. ओके आफ्टर हाइड्रोलाइजिंग देम दे प्रोड्यूस सो मेनी नंबर ऑफ मोनोसेकेराइड, वाटर सोल्यूबल पानी में घुल सकता है, स्वीट इन टेस्ट होते हैं. इसीलिए इनको क्या कहते हैं शुगर कहते हैं. याद रखना इनको शुगर इसीलिए कहते हैं. शुगर हम चीनी को बोलते हैं ना, शक्कर बोलते हैं के लोग. सो ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ मोनोसेकेराइड ओलिगोसेकेराइड्स आर दिस टाइप डाइसेकेराइड ट्राइसेकेराइड टेट्रासेकेराइड पेंटासेकेराइड हेक्सासेकेराइड सेप्टासेकेराइड ऑक्टासेकेराइड नोनासेकेराइड एंड डेकासेकेराइड. ओके सो हियर इन अवर एनसीईआरटी लिटिल डिस्क्रिप्शन गिवन अबाउट द टाइप ऑफ डाइसेकेराइड. सो वी हैव स्टडी अबाउट हियर अबाउट द डाइसेकेराइड. ओके डाइसेकेराइड आर 4 kinds सेकेराइड विच कंटेन 2 molecules ऑफ ग्लूकोज और सिंपलेस्ट और मोनोसेकेराइड इन टू देयर मोलिक्यूल्स नोन एज डाइसेकेराइड मेड अप ऑफ 2 monosaccharides ओनली. ओके सो 4 kinds ऑफ डाइसेकेराइड आर फाउंड TMSSL myself दैट वी कैन अंडरस्टैंड बाय दिस ट्रिक myself. ओके टी ट्रियलोज एम माल्टोज एस सुक्रोज एल लैक्टोज. सो दीज 4 kinds ऑफ शुगर नोन एज डाइसेकेराइड वी कैन अंडरस्टैंड बाय द एग्जाम्पल ऑफ एनी ऑफ
one, any of one disaccharide maltose contain one molecule of glucose plus addition with another molecule of glucose, you can see here formation of glycosidic bond occur between two monosaccharide by removal of one water molecule. This linkage found between first and fourth number of carbon, first and fourth number of carbon of different glucose, therefore it is known as 1,4 linkage, because it is alpha D glucose and it is also alpha D glucose. So therefore we can say here 1,4 alpha D linkage. Okay, 1,4 alpha D linkage here. You can understand the structure of all four kind of disaccharide. Trihalose is the disaccharide of two enomer of glucose. You can understand here alpha D glucose and here बीटा डी ग्लूकोज. एनोमर कब होंगे? एनोमर आप याद रखना, पहले नंबर कार्बन पर जब ओ एच और एच ग्रुप है वो चेंज हो जाते हैं. इसका यहाँ ऊपर था, नीचे था, इसका ऊपर हो गया, क्योंकि इसको इधर ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा. समझ गए आप? तो इस प्रकार से हम ये कह सकते हैं कि ये क्या है, ये वाला है बीटा डी ग्लूकोज और ये है अल्फा डी ग्लूकोज. इन दोनों के बीच में लिंकेज बनती है और लिंकेज में एच टू ओ रिमूवल हो जाता है, जिसको ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड कहते हैं. ओके, सो इट इज नोन एज ट्रीहेलोज. ओके, नेक्स्ट माल्टोज. ये जो स्ट्रक्चर बताई थी मैंने आपको शुरू में ही, ये माल्टोज की. माल्टोज इज इक्वल्स टू ग्लूकोज प्लस ग्लूकोज. देर आर टू टाइप ऑफ ग्लूकोज मॉलिक्यूल कंबाइनिंग अकर विद ईच अदर बाय द हेल्प ऑफ ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड इनटू डाइसैकेराइड ऑफ माल्टोज. ओके, अल्फा डी ग्लूकोज लिंकेज विद अल्फा डी ग्लूकोज फर्स्ट बिटवीन फर्स्ट एंड फोर्थ कार्बन ऑफ डिफरेंट ग्लूकोज. ओके, नेक्स्ट आफ्टर माल्टोज वी कैन अंडरस्टैंड अबाउट द सुक्रोज. थर्ड टाइप ऑफ सुक्रोज ऑल्सो नोन एज टेबल शुगर, कैन शुगर, बिकॉज फॉर्मेशन इन अ वेरी ग्रेट अमाउंट फाउंड इन टू शुगर कैन. ओके, द फर्स्ट विजिबल शुगर इन टू प्लांट्स इन टू प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस कमर्शियल शुगर बिकॉज इट यूटिलाइज एज ए इन टू बिजनेस. ओके, इनवर्ट शुगर ऑल्सो नोन बिकॉज आफ्टर हाइड्रोलाइज इट इन टू वाटर डिकम्पोज इन टू फ्रक्टोज एंड ग्लूकोज एंड स्वीटनेस ऑफ इट विल इंक्रीज ड्यू टू फ्रीनेस ऑफ फ्रक्टोज बिकॉज वी नो फ्रक्टोज इज ए स्वीटेस्ट शुगर इन टू कार्बोहाइड्रेट किंगडम. ओके, सो इट इज लास्ट लैक्टोज. समझ गए? लैक्टोज है वो ग्लूकोज और गैलेक्टोज के बीच में ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड फॉर्मेशन से होता है. ये मिल्क शुगर होती है, लीस्ट स्वीट होती है, सबसे कम अमाउंट में पाई जाती है. ह्यूमन मिल्क में सबसे ज़्यादा होती है मेमेलिया में. ओके, ह्यूमन मिल्क में सबसे ज़्यादा होती है मेमेलिया में. इसमें बीटा 1,4 लिंकेज पाई जाती है. लिंकेज कौन सी होती है, कई बार पूछ लेते हैं. लिंकेज 1,4 बीटा डी 1,4, दैट मीन बीटा फॉर्म ऑफ ग्लूकोज एंड डी फॉर्म ऑफ ग्लूकोज, बीटा डी फॉर्म ऑफ गैलेक्टोज बाय द फॉर्मेशन ऑफ ग्लाइकोसाइडिक बॉन्ड. ओके ओके, सो टॉपिक ऑफ डाइसैकेराइड एंड ओलिगोसैकेराइड आई हैव डन कंप्लीटेड इन माय दिस यूट्यूब वीडियो. ओके, सो रिवाइज इट ऑलमोस्ट टू टाइम इफ यू वॉन्ट टू लर्न इट प्रॉपरली. थोड़ा सा इंटरेस्ट इसमें कम है, इंटरेस्ट बनाना पड़ेगा. इसमें इंटरेस्ट आप बनाइए और इसे समझिए. ओके, एंड इन नेक्स्ट यूट्यूब वीडियो आई विल डिस्क्राइब अबाउट द पॉलीसेकेराइड. इसकी कंटिन्यूटी टूटनी नहीं चाहिए बेटा. ये आपको तीनों वीडियो एक साथ समझने हैं फटाफट एक ही दिन में. पहला मोनोसेकेराइड, दूसरा ओलिगोसेकेराइड एंड थर्ड पॉलीसेकेराइड. ओके, बाय.